क्या तुम्हें भी ऐसा लगता है कि हमें हिचकी तब आती है जब कोई हमें याद करता है? तो बाकी लोगों की तरह तुम भी गलत हो। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमारे लंग्स के नीचे एक डायफ्राम नाम की मसल होती है। इसका असली काम सांस लेने में मदद करना होता है। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, तब ये डायफ्राम गुस्से में झटके लेने लगता है, जिसके बाद हवा बहुत तेजी से हमारे गले के अंदर जाती है, जिसके बाद हमारा वोकल कॉर्ड अचानक बंद हो जाता है। हवा के टकराने और रास्ता बंद होने की वजह से हमें हिचकी आती है। इसलिए जब अगली बार तुम्हें हिचकी आए तो ये मत सोचना कोई तुम्हें याद कर रहा है, और एक गिलास ठंडा पानी पी लेना, जिससे तुम्हारी हिचकी बंद हो सकती है। और ऐसे ही फैक्ट्स के लिए इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।